दोस्तों स्वागत है आप सभी का लर्न मेडिसिन में। आज हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए गिलिन का सिरप एंटी एलर्जिक नॉन नार्कोटिक कॉफ सुप्रेसेंट सिरप है। इसकी मैन्युफैक्चरिंग एसटीपी फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की दवा है। इसकी करेंट प्राइस 114 रुपये 99 पैसे हैं। इसकी प्राइस आप देख सकते हैं 114 रुपये 99 पैसे हैं। इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट 6/2021 है और एक्सपायरिंग डेट समाप्ति की तारीख 5/2023 है। मतलब कि 23 महीने के भीतर आप इस दवा को ले सकते हैं। और आइए अब हम जानते हैं कि यह दवा किस तरह की खांसी में आएगी तथा कैसी खांसी के लिए यह दवा अधिक फ़ायदेमंद है। गिलिन का सिरप यह दवा जिस किसी भी व्यक्ति का खांसी सूख गया है, कफ नहीं निकलता है, उसकी खांसी सूखी हुई हो तथा फिर खांसी से सीने में दर्द हो गया हो, खांसी तथा आवाज़ साफ नहीं निकलता हो, उस व्यक्ति के लिए यह दवा बहुत ही फ़ायदेमंद है। तथा इस दवा की कंपोजिशन की बात करें तो इसकी कंपोजिशन है डेक्स्ट्रामेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड 5 mg एंड क्लोरफेनिरामाइन मेलेट 2.5 mg, जो आप सामने देख सकते होंगे, आप देख पाइएगा। स्क्रीन साफ नहीं आ रही है, अभी आप देख सकते हैं। डेक्स्ट्रामेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड 5 mg, क्लोरफेनिरामाइन मेलेट 2.5 mg, गेफनेसिन 50 mg, अमोनियम क्लोराइड 60 mg। एंड तथा इस दवा को आप एबव 2 इयर्स से ऊपर के बच्चे को भी खिला सकते हैं। इसका एडल्ट डोज 10 ml TDS है, यानी कि 3 दिन में 3 बार आप ले सकते हैं। बच्चे का डोज वेट के हिसाब से देना पड़ता है। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक और एक कमेंट भी कर दीजिएगा, छोटा सा प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिएगा। तथा आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों आप लोग इस दवा के पैकिंग को देख सकते हैं। दवा की पैकिंग कुछ इस तरह से है। ये आपको मापक है, इस पे आप लोग 10 ml लिखा हुआ है, देख सकते हैं।